कैसे देते हैं मम्मा कराटे? इतनी तेज और पापा इतने छू सकते। मम्मा का कराटा? तो कौन तेज लेता है, पापा? नहीं, कौन? मम्मा। अच्छा, तो आपको डिस्टर्ब नहीं होता है सोने में? होता है। और जब मैं तब फिर अपना सर राइट लेफ्ट रखी थी और वो कराटे की तब भी चल रहा था, तो मैंने कान पक किया था, तो मैंने वहाँ साइड किया और फिर उठा दिया।